दोस्तों, सोशल मीडिया पर एक फैक्ट अक्सर शेयर किया जाता है कि एयरप्लेन के इंजन में मुर्गे फेंके जाते हैं। तो आज की वीडियो में हम जानते हैं कि यह बात सही है या गलत है। सोशल मीडिया पर शेयर होने वाला यह फैक्ट कि एयरप्लेन के इंजन में मुर्गे फेंके जाते हैं पूरी तरह से सही है। बता दें कि फ़्लाइट के इंजन की टेस्टिंग के समय ऐसा किया जाता है। दरअसल यह टेस्ट किसी भी बर्ड के फ्लाइट से टकराने को लेकर किया जाता है ताकि उसके फ्लाइंग विंग्स की जाँच की जा सके। जानकारी के मुताबिक यह टेस्टिंग एक खास तरह की बर्ड गन या बर्ड कैनन से की जाती है। इसमें बहुत सारे चिकन का इस्तेमाल किया जाता है। फ्लाइट के इंजन में पक्षियों के टकराने की तरह ही इसमें चिकन फायर किए जाते हैं। यह देखा जाता है कि इंजन उस स्थिति का सामना कर पाएगा या नहीं।